देखो बच्चों कितना प्यारा बेबी है। ये देखो बच्चों उस पे बेबी के पास तो बहुत सारे खेल खिलौने हैं। ये देखो कितने सारे खेल खिलौने हैं इसके पास। ये देखो छोटे वाला बेबी भी है। ये चलता भी है बच्चों, अभी आपको चल के दिखाएगा। ये देखो बच्चों, ये देखो ट्रैक्टर, ये मोस्ट ट्रैक्टर है बच्चों। ये देखो चलता भी है। ओके ओ नो, इसने तो इस मंकी में टक्कर मार दिया है। ओके चलो इसको साइड में करते हैं। चलो ओके चलो, अब मंकी आपको चल के दिखाएगा। देखो बच्चों कैसी मंकी चलेगा, अभी आपको चल के दिखाएगा। देखो बच्चों ये बहुत प्यारा मंकी है। ये देखो कैसे चल रहा है बच्चों, देखो देखो कैसे चल रहा है ये, देखो कैसे कर रहा है। ओके चलो इसको साइड में कर देते हैं बच्चों, इसको यहाँ पे रख देते हैं। ये देखो ये बेबी का हंडोला है बच्चों। ये देखो ये भी बहुत प्यारा है। देखो चलो अभी बेबी की बारी है, ये भी चलता है बच्चों। ये भी बहुत प्यारा बेबी है, ये भी आपको चल के दिखाएगा। ओके जल्दी बच्चों चैनल को सब्सक्राइब कर लो। ओके ये देखो ये भी चल रहा है। ये देखो बच्चों कैसे कर रहा है ये भी। ओके ओ नो, इसने भी मंकी में टक्कर मार दी है। चलो इसको भी यहाँ पे रख देते हैं बच्चों। देखो और देखो बच्चों ये बेबी का हेलीकॉप्टर है, इसमें बेबी उड़ के जाएगा। बुम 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 बुम। चलो इसको यहाँ पे खड़े कर देते हैं इस छोटे बेबी के पास। ओके ये देखो बच्चों इस पिंजरे वाली गाड़ी में ये देखो ये मिठुन तोता चल के बैठा है। चलो इसको साइड में करते हैं। ये देखो बच्चों ये देखो कैसे कर रहा है ये भी। चलो ये देखो बच्चों पिंजरे वाला गाड़ी, इसमें शेर को कैद किया हुआ है। चलो ये बेबी का है। चलो इसको यहाँ पे खड़ा कर देते हैं बेबी के सामने एकदम। ओके ये देखो बच्चों एक पुलिस कार है। चलो इसको भी बेबी के पास लेके चलते हैं। ओके चलो चलो इसको भी यहाँ पे खड़े कर देते हैं। ओके ये देखो बच्चों ये गाय हैं, ये भी चलती है। ये देखो बच्चों कैसे चल रही है। चलो इसको भी यहाँ पे खड़ा कर देते हैं इन सभी के पास। ओके ओके चलो और भी देखते हैं बेबी का क्या क्या सामान है। इन सभी सामान को बेबी के पास खड़ा करेंगे। ओके चलो ये देखो बच्चों ये बड़े वाला बुलडोजर है। चलो इसको भी वहीं खड़ा करके आते हैं। बूम बूम। चलो ये देखो बच्चों ये ऑटो रिक्शा है। चलो इसको भी वहीं खड़ा करके आते हैं। बूम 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 बूम। ये देखो बच्चों कितने सारे खेल खिलौने हैं बेबी के पास। ओके चलो अब इस तांगे वाले की बारी है। चलो इस तांगे वाले को भी लेते हैं। बूम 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 बूम। देखो ये देखो बच्चों तांगे वाला भी आ चुका है। ये देखो कितने सारे खेल खिलौने हो गए हैं इसके पास।